साहब घुटने किटकिट -किट की आवाजें निकाल रहे हैं लगता है अंदर ग्रेस खत्म हो गई है क्या मोबाइल आयल डाल दू नाजिर ये घुटने हैं मोटरसाइकिल का इंजन नहीं के मोबाइल आयल डाल दो ग्रेस खत्म होना मतलब कार्टेज का घुस जाना असनोवियल फ्लूइड की कमी दोस्तों आपके जोड़ों के अंदर चिकनाई का कम होना एक बड़ा मसला है जिसकी वजह से आपको जोड़ों से मुताल कई तरह के मसाइल हो सकते हैं जैसे कि इस चिकनाई के कम होने से आपके जोड़ों के अंदर सूजन हो सकती है आपको जोड़ों में दर्द हो सकता है आपको चलने फिरने उठने बैठने और दूसरे काम करने में परेशानी हो सकती है अगर किसी वजह से आपके जोड़ों के अंदर चिकनाई कम हो जाती है तो आपके जोड़ों की दोनों हड्डियों के सिरे आपस में टकराने लगते हैं और उसकी वजह से आपको बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ता है इसीलिए यह बहुत ज़रूरी है कि अगर किसी वजह से आपके जोड़ों के अंदर ये चिकनाई कम होना शुरू हो जाए तो आप इसे किसी न किसी तरीके से पूरा जरूर करें और अगर, अगर आपके जोड़ों की चिकनाई कम नहीं हुई है तो इसको बरकरार रखना भी बहुत ज़रूरी है ताकि मुस्तबिल में आपको जोड़ों में किसी किस्म की परेशानी का सामना न करना पड़े दोस्तों मैं आज इस वीडियो में आप सबको यही बताने वाला हूं कि आप अपने जोड़ों के अंदर इस चिकनाई को कैसे बढ़ा सकते हैं अगर ये चिकनाई आपके जोड़ों में कम हो गई है और अगर ये चिकनाई आपके जोड़ों में कम नहीं हुई है अब जवान है तो आप इस चिकनाई को कैसे बरकरार रख सकते हैं ताकि आने वाले वक्त में आपको जोड़ों के दर्द घुटनों के दर्द कमर के दर्द से मुतालिक किसी भी तरह की परेशानी का सामना ना करना पड़े तो आइए बगैर किसी ताखीर के इस वीडियो को शुरू करें मेरा नाम डॉक्टर एस एन है और आप देख रहे हैं डॉक्टर ए एस एन हेल्थी हमेशा दोस्तों सबसे पहले यह जानना जरूरी है कि वो कौन से इस्बाब हैं जिनकी वजह से आपके जोड़ों की चिकनाई कम हो जाती है नंबर एक बढ़ती हुई उम्र यानी जब आपके घुटने रिटायरमेंट का सोचने लगते हैं दोस्तों जोड़ों में चिकनाई कम होने की पहली और सबसे अहम वजह है आपकी बढ़ती हुई उम्र जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है हमारे जोड़ों के अंदर की चिकनाई कम होने लगती है और यही वजह है आपने देखा होगा कि जोड़ों से मुतालिक मसाइल बुजुर्गों में ज्यादा पाए जाते हैं नंबर दो आस्ट्योआर्थ्राइटिस ये गठिया की एक किस्म है जिसमें आपके जोड़ों में मौजूद सयाल सनोवियल फ्लूइड जोड़ों को चिकना करने वाला सयाल जोड़ों में पाई जाने वाली चिकनाई कम होना शुरू हो जाती है इसकी वजह से आपको जोड़ों के दर्द और सूजन वग़ैरह की शिकायत शुरू हो जाती है नंबर तीन गैर मुतहरिक तर्ज़ ज़िंदगी वो लोग जो बहुत ज्यादा बैठे रहते हैं आ बिल्कुल भी चलते फिरते नहीं हैं और ज़्यादातर आराम करते हैं उनके जोड़ों के अंदर सनोवियल फ्लूइड की कमी हो जाती है नंबर चार जोड़ों की चोट वो लोग जो अपने जोड़ों पर बहुत ज्यादा बोझ डालते हैं मिसाल के तौर पर बॉडी बिल्डर्स आ खिलाड़ी आ एथलीट्स आ ऐसे अफराद जिनका वजन बहुत बढ़ गया हो इन लोगों को अक्सर जोड़ों के मसाइल आहिस्ता आहिस्ता होने लगते हैं तो दोस्तों ये भी एक वजह है जो आपके जोड़ों के अंदर की चिकनाई को कम कर सकती है नंबर पांच खट्टा खाना जो लोग बहुत ज्यादा खट्टी चीजें खाते हैं अब वो लोग जो जयाबीतस के मरीज हैं उनके जोड़ों की चिकनाई भी खत्म होने लगती है नंबर छह खड़े होकर पानी पीना ये आखिरी वजह जिसको तिब में जोड़ों के दर्द की वजह माना गया है जो लोग खड़े होकर पानी पीते हैं उनके जोड़ों में चिकनाई कम हो सकती है ये साइंसी तौर पर साबित नहीं है लेकिन तिब में ऐसा माना जाता है दोस्तों ये वो अवामिल हैं जिनकी वजह से आपके जोड़ों के अंदर की चिकनाई कम हो जाती है लिहाजा के लिए उनका ख्याल रखना बहुत जरूरी है तभी आप इस चिकनाई को अपने अंदर महफूज रख सकते हैं क्योंकि मैं हमेशा कहता हूं एहतियात इलाज से बेहतर है डॉक्टर साहब तो मतलब मेरे घुटनों की ग्रेस पिछले हफ्ते की तनख्वाह की तरह गायब ही जोड़ों में चिकनाहट बढ़ाने वाली गजाएं और देसी इलाज नंबर एक अखरोट का इस्तेमाल करें दोस्तों अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर आपके जोड़ों के अंदर की चिकनाई कम हो गई है आपके जोड़ों में दर्द हो रहा है और आपको चलने फिरने में दुश्वारी हो रही है तो क्या इस चिकनाई को दोबारा बढ़ाया जा सकता है इसमें इजाफ़ा किया जा सकता है दोस्तों बहुत से लोग ऐसे हैं जो ये समझते हैं कि अगर आपके जोड़ों की चिकनाई कम हो जाए ख़त्म हो जाए तो इसे दोबारा नहीं बढ़ाया जा सकता नहीं दोस्तों ये बिल्कुल ग़लत है जोड़ों के अंदर चिकनाई को दोबारा बढ़ाया जा सकता है बहुत से क़ुदरती इलाज हैं जिसके जरिए आप जोड़ों के अंदर इस चिकनाई को सकते हैं अगर आपके जोड़ों में चिकनाई कम हो गई है ख़ासतौर पर आपके घुटनों में चिकनाई कम हो गई है जिसकी वजह से आपको चलने फिरने सीढ़ियाँ चढ़ने में दुश्वारी हो रही है आपको घुटनों में दर्द और सूजन की शिकायत है और जोड़ों से चटकने की आवाज़ें आना शुरू हो गई है तो सबसे पहली चीज जिसका इस्तेमाल आपको फौरन शुरू कर देना चाहिए वो है अखरोट दोस्तों अखरोट एक बहुत अच्छी चीज है जिसमें आपको सेहत बख्श चिकनाई मिलती है इसमें आपको कैल्शियम विटामिन डी थ्री ओमेगा थ्री फेटी एसिड मिलता है अखरोट में आपको बहुत से मिनरल्स और विटामिन भी मिलते हैं और ये तमाम चीजें आपके लिए मुफीद हैं जोड़ों को मज़बूत सेहतमंद बनाने और जोड़ों के अंदर मौजूद सोजिश को कम करने के लिए अगर आप अखरोट बाकायदगी से खाते हैं तो आपके जोड़ों में चिकनाई भी बढ़ने लगती है और आपके जोड़ बेहतर तरीके से काम करने के काबिल हो जाते हैं आपको चलने फिरने उठने बैठने में किसी किस्म की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता अगर आप अखरोट खाना शुरू करना चाहते हैं तो आपको रोज़ाना तीन से चार अखरोट जरूर खाने चाहिए तीन से चार अखरोट लेकर उसकी गिरी निकाल लें रात को सोने से पहले इस गिरी को पानी के एक प्याले में भिगो दें सुबह जब आप उठी तो सबसे पहले आप इस गिरी को खाली पेट लें इसे अच्छी तरह चबाकर खा लें दोस्तों अगर आप ये काम सिर्फ एक महीने के लिए करें तो आपको अपने जोड़ों में जबरदस्त बेहतरी नजर आएगी और आपके जोड़ों में दर्द वगैरह की शिकायत सिर्फ एक महीने में काफी हद तक कम होना शुरू हो जाएगी नंबर दो हार सिंगार के पते दूसरा घरेलू इलाज जिसे आप अपने जोड़ों के दर्द को कम करने और चिकनाई बढ़ाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं हार सिंगार के पते हैं दोस्तों हार सिंगार को पारिजात भी कहा जाता है ये एक ऐसा दरख्त है जो आपको पूरे हिंदुस्तान में आसानी से मिल सकता है अगर आप तलाश करेंगे तो आपको अपने घर के आसपास उसके एक दो दरख्त मिल ही जाएंगे आप हार सिंगार के आठ से दस पते लें और उन्हें अच्छी तरह से खरल में कुचल लें इसके बाद अब एक गिलास पानी उबाली इस उबलते हुए पानी में पिसे हुए पते डालकर तीन से चार मरतबा अच्छी तरह जोश दें इसके बाद इसे आग से उतारकर ढक्कन से कर पांच से सात मिनट के लिए छोड़ दें पांच से सात मिनट के बाद जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो इसे छान लें और सुबह खाली पेट इस्तेमाल करें अगर आप उसकी इफ़ादियत को मजीद बढ़ाना चाहते हैं तो उबालते वक्त इसमें थोड़ी सी अदरक असूंद जिसे खुश्क अदरक कहते हैं डाल सकते हैं इससे इसकी इफ़ादियत और भी बढ़ जाएगी दोस्तों हार सिंगार एंटाइन्फ्लेमेटरी और एनर्जीजिक दवा है और उसके साथ साथ इसमें एंटी ऑक्सीडेंट भी होती है और उसकी वजह से ये आपके जोड़ों के अंदर मौजूद सोजिश को कम करता है दर्द को कम करता है चिकनाई को बढ़ाता है और ऑक्सीडेटिव नुकसान को कम करता है जो आपके जोड़ों को होता है ये इन्फेक्शन की वजह से होने वाले नुकसान को भी कम करता है नंबर तीन नारियल पानी तीसरी चीज नारियल का पानी है दोस्तों नारियल का पानी गजाइत से भरपूर बहुत अच्छी चीज है जिसे हर शख्स को रोजाना पीना चाहिए आज दुनिया में नारियल का पानी वाह चीज है जिसमें कोई आलूदगी और मिलावट नहीं हो सकती ये सौ फीसद महफूज होता है अगर आप रोज़ाना नारियल का पानी इस्तेमाल करते हैं तो इसकी वजह से आपके जोड़ों के अंदर सूजन कम हो जाती है आपके जोड़ों के अंदर का दर्द कम हो जाता है और उसके साथ साथ आपके जोड़ों के अंदर चिकनाई भी बढ़ने लगती है नारियल का पानी अल्कलाइन होता है और इसी वजह से अगर आप इसका बाकायदगी से इस्तेमाल करते हैं तो आपके जिसम में मौजूद तेजाबियत और खून में मौजूद तेजाबियत कम होने लगती है और उसकी वजह से आपके जोड़ों के अंदर की सूजन और दर्द को कम करना बहुत आसान हो जाता है आपको दिन में कम अज कम एक बार एक गिलास नारियल पानी जरूर पीना चाहिए नंबर चार कैल्शियम और विटामिन डी थ्री दोस्तों उन तीन चीज़ों के अलावा आपको अपनी ख़ुराक में कैल्शियम और विटामिन डी का भी ख़ास ख्याल रखना चाहिए क्योंकि कैल्शियम और विटामिन डी आपकी हड्डियों और जोड़ों की सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है अगर आप में विटामिन डी या कैल्शियम की कमी है तो उसकी वजह से आपके जोड़ कमज़ोर हो जाते हैं आपकी हड्डियां कमज़ोर होने लगती हैं और जोड़ों के अंदर मौजूद काटेज भी ख़त्म होने लगती है जिसकी वजह से चिकनाई कम हो जाती है लिहाज़ा आपको रोजाना कम अज कम एक गिलास दूध पीना चाहिए क्योंकि दूध आपको विटामिन डी और कैल्शियम फराहम करता है इसके अलावा कैल्शियम के लिए और भी बहुत सी चीज़ें हैं जो आप ले सकते हैं आप एक अच्छा कैल्शियम सप्लीमेंट भी ले सकते हैं इसके अलावा अगर मैं विटामिन डी थ्री की बात करूं तो सूरज की रोशनी विटामिन डी थ्री का बेहतरीन जरिया है इसलिए आप रोजाना कम अज कम एक घंटा सूरज की रोशनी में गुजारी ताकि विटामिन डी की कमी पूरी हो इसके अलावा बहुत सी गजाई अशिया है जिनमें विटामिन डी थ्री होता है विटामिन डी थ्री मछलियों मशरूम बादाम अखरोट में पाया जाता है और उसके अलावा अंडों में भी विटामिन डी की काफी मिकदार पाई जाती है लेकिन अगर आप विटामिन डी की जरूरत सिर्फ खुराक के जरिए पूरी करना चाहते हैं तो आप इसे पूरा नहीं कर पाएंगे आपको एक दिन में विटामिन डी थ्री के कम अज कम पंद्रह सौ से दो हजार बैन अल्कामी यूनिट्स की जरूरत होती है अगर आप सिर्फ एक घंटा सूरज की रोशनी में रह सकते हैं तो आप विटामिन डी थ्री की ज़रूरत को पूरा कर सकते हैं डॉक्टर साहब, अगर ख़ुराक से ग्रेस बढ़ गई तो फिर घुटने भागने लगेंगे भागने नहीं आहिस्ता आहिस्ता रक्स करेंगी मगर याद रखो सही एक्सरसाइज करना ज़रूरी है नंबर पांच, वर्जिश और हरकत दोस्तों वर्जिश भी इन तमाम लोगों के लिए ज़रूरी है जिनको जोड़ों से मुताल कोई मसला है अगर आपके घुटनों जोड़ों में बहुत ज्यादा मसला है तो आपको लो इम्पैक्ट एक्सरसाइज करना चाहिए जैसे धीमी रफ्तार से चलना चाहिए आ आपका जिस्म इजाजत देता है और अगर आपको ज्यादा मसला नहीं है आप जवान हैं और आप कर सकते हैं तो आपको दरमियानी रफ्तार से चलना चाहिए आजागिंग करना चाहिए आप तैराकी भी कर सकते हैं इसके अलावा ऐसी वर्जिश जिससे जोड़ों पर दबाव पड़ता है जैसे तेज दौड़ना ज्यादा सीढ़ियां चढ़ना जोरदार जंपिंग और ज्यादा देर तक घुटनों को मोड़कर बैठने से परहेज करना चाहिए इसके अलावा अगर आपका वज़न ज्यादा है तो आपको अपना वज़न कम करना चाहिए क्योंकि बढ़े हुए वज़न से आपके जोड़ों पर इजाफी बोझ पड़ता है और आपके जोड़ों की चिकनाई कम होने लगती है नंबर छह सप्लीमेंट्स अगर कुदरती तरीक़े काफी ना लगें तो आप उनमें से कोई सप्लीमेंट्स आजमा सकते हैं अपने डॉक्टर की मशवरे से ग्लव कोसीमाइन और कोनड्रीटीन ओमेगा थ्री फेटी एसिड कोलेजन पीपटाड पाउडर डॉक्टर साहब इतने सप्लीमेंट्स लेने से घुटने कहीं सिक्स पैक ना बनाल याद रखो अपने घुटनों को रोज हरकत दो अच्छी खुराक लो पानी ज्यादा इस्तेमाल करो नींद पूरी करो और सबसे जरूरी घुटनों को नजरअंदाज मत करो वरना वो तुम्हें जमीन पर बिठा देंगे डॉक्टर साहब अब की बातें तो घुटनों से ज्यादा लचकदार हैं अब मैं चल कर जा रहा हूं यानी ग्रेसफुल वॉकिंग दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो जरूर पसंद आई होगी और इस वीडियो में आपने बहुत सी नई चीजें सीखी होंगी और इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने जोड़ों को बेहतर तरीके से सेहतमंद बनाने के काबिल हो जाएंगे और आप उनके अंदर मौजूद चिकनाई को भी बढ़ा सकेंगे आइए इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं अगर आपने यहां तक वीडियो देखी है तो वीडियो को लाइक जरूर करें अगर आप नए हैं और अपने पहली बार वीडियो देखी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के निशान को दबाएं ताकि आपको तमाम वीडियोस की इत्तला मिलती रहे इसके साथ मैं डॉक्टर एस एन आपको इस वादे के साथ अलविदा कहना चाहता हूं कि मैं एक नई और बहुत अच्छी वीडियो के साथ आपसे दोबारा मिलूंगा तब तक अपना ख्याल रखें हंसते रहें मुस्कुराते रहें हर रोज कुछ नया सीखते रहें ताकि आप रहे हेल्थी हमेशा अल्लाह हाफिज